पिछले दिनों सिक्किम के फूड एंड सिविल सप्लाईज विभाग ने एक सर्कुलर जारी करके कहा कि सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों को ऑफिस में रखे फूल के गमलों में से कम एक गमले को गोद लेना होगा, उसकी देखभाल की जिम्मेदारी संभालनी होगी। विभाग का मानना है कि इससे कर्मचारियों में प्रकृति के प्रति प्रेम बढ़ेगा, उनका मानसिक स्वास्थ्य बेहतर होगा और ओवरऑल उन्हें अपनी जीवन शैली को भी सुधारने में मदद मिलेगी।